أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل القرآن، كيسي هي آپ سب؟ امید دعا ہے کہ خیر و عافیت سے ہیں اور ایمان کے بہترین درجے پر ہیں انشاءاللہ. تو ہم نے الحمدللہ کل جو بھی تجوید کے رولز بیزک ہیں ان کو کمپلیٹ کر لیا ہے، تو آج انشاءاللہ ہم جو ہے ریویژن کریں گے فل تجوید کا، کوشش کریں گے کہ آج اور کل دونوں دنوں میں انشاءاللہ ریویژن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے، اور آپ کو اس کا ٹیسٹ بھی ہوگا. جو بھی پوائنٹس اپنے نوٹس میں آپ نے نہیں لکھے ہیں وہ ایڈ کرتے جائیں، اینڈ اپنی نوٹس جو آپ نے لکھی ہوئی ہے اس کی کریکشنز بھی کر لیں. اگر آپ نے کہیں رانگ لکھا ہوا ہے تو انشاءاللہ اس کو کریکٹ کر لیں. فائن، تو انشاءاللہ ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. اوکے، فرسٹ ہے حروف تہجی یعنی عربک کے الفابٹس، ان کو دیکھتے ہیں کتنے ہیں. 29 ہیں، 29 ہیں، لیکن جو الف ہے اور جو حمزہ ہے اس کا مخرج سیم ہے، ورنہ یہ دونوں ایک ہی حرف ہیں. صرف اور صرف الف کو حرکہ کے بنا اس کو الف کہتے ہیں. جب بھی اس پہ ساکن یا کوئی حرکہ آ جاتی ہے تو الف جو ہے وہ حمزہ میں کنورٹ ہوتا ہے. تو اس حساب سے عربک کے جو ہیں وہ 28 لیٹرز ہی ہیں، لیکن اگر ہم نے الف کو اور حمزہ کو الگ کیا تو 29 لیٹرز ہوں گے الحمدللہ. تو انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے مخارج کے کتنے ٹائپز ہیں. مخرج کے ہم نے دیکھا کہ ٹو مین ٹائپز ہوتے ہیں، المقدر اور المحقق. المحقق یعنی ایسا مخرج جس کی نشاندہی کی جا سکتی ہے، اور المقدر ایسا مخرج کا جو ٹائپ ہے جہاں پر ہم نشاندہی نہیں کر سکتے کہ یہ حروف یہیں سے نکل رہے ہیں. رائٹ، پہلے ہم دیکھتے ہیں مخرج المحقق، جس میں تین آتے ہیں، مخرج الحلق، مخرج الشفتین اور مخرج اللسان. تو پہلے ہم دیکھیں گے مخرج الحلق، اس میں کون سے حروف ہیں. چھ حروف ہیں، آپ چیٹ باکس میں لکھ بھی سکتی ہیں. کیا ہیں چھ حروف؟ حمزہ ہا عین ہا غین خا، بہت امپورٹنٹ ہیں. حمزہ ہا عین ہا غین خا، حمزہ ہا ادا ہوتے ہیں اقصل حلق سے، یعنی حلق کا آخری حصہ جو سینے کے قریب ہوتا ہے، اور عین ہا درمیانی حلق یعنی وسط الحلق سے ادا ہوتا ہے، ہمارے حلق کا وہ حصہ جو درمیان ہے، حلق کے درمیان ہوتا ہے، اور غین خوا ادن الحلق یعنی حلق کا فرسٹ حصہ جو ہوتا ہے، ٹاپ حصہ، وہاں سے یہ ٹو لیٹرز ادا ہوتے ہیں. ان میں ہم امپورٹنٹ پوائنٹس جو نوٹ کرنے ہوں گے وہ لکھیں. پہلا ہے کہ حمزہ کو عین اور عین کو حمزہ میں ہم تبدیل نہیں کریں گے، اس سے لہنے جلی ہو سکتی ہے. اور ہا جو ہے، جو اقصل حلق کا ہے، اس کو ہم وسط الحلق والے ہا سے نہیں ملائیں گے، یہاں پر بھی اس طرح کرنے سے لہنے جلی ہو سکتی ہے. اور یہ فور لیٹرز بھی باریک پڑے جانے والے حرف ہیں. اور خا اور جو غین ہیں وہ پڑے جائیں گے ہمارے ادن الحلق سے، موٹے حروف ہیں، اور ہم خا کو قاف کی طرح نہیں پڑھیں گے، غین کو اردو کے گیف کی طرح انشاءاللہ نہیں پڑھیں گے. اوکے، تو انشاءاللہ اب ہم دیکھتے ہیں مخرج الشفتین. شفوی، شفتین کہتے ہیں دونوں ہونٹ کو. ہونٹوں سے ادا ہونے والے حروف جو ہیں وہ چار ہیں. کون سے ہیں؟ با، میم، فا، واو. اس میں جو با اور میم اور واو ہیں، یہ تری حروف جو ہیں ہم ادا کرتے ہیں دونوں ہونٹوں سے، لیکن جو فا ہے اس کو ہم صرف اور صرف نیچے والے ایک ہونٹ سے ادا کرتے ہیں. کس طرح ادا ہوگا واو؟ واو کے لیے ہونٹوں کو گول کریں، واو وا. اگر ہمیں انہیں فتحہ لگا کر پڑھیں گے تو واو وا کی ساؤنڈ آئے گی. اس کی جو ہم نے ایک اسپیشلٹی دیکھی تھی وہ کیا ہے کہ واو حروف مد ہے. اور با کس طرح ادا کریں گے؟ دونوں ہمارے اوپر نیچے کے جو لپس ہیں، ہونٹ ہیں، وہ ایک دوسرے سے ملیں گے. جب وہ مل کر دبیں گے تو ہم با ادا کریں گے. اوکے، با کی ایک اسپیشلٹی کیا ہے کہ جب بھی ساکن پر ہوتا ہے تو قلقلہ ہوتا ہے. قلقلہ یعنی آواز جو ہے با کی وہ پلٹے گی. واو اور با دونوں لائٹ لیٹرز ہیں. اوکے، نیکسٹ کون سا ہے؟ میم.
मीम, जिस तरह बा के लिए हम दोनों होंठ हमारे मिलते हैं वो थोड़ा ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन मीम के लिए जो होंठ हैं वो ज़्यादा नहीं, बल्कि बा के लिए हमारे सूखे होंठ वो मिलते हैं, और मीम के लिए जो हमारा होंठों का घीला पार्ट है ऊपर और नीचे के, वो दोनों मिलकर मीम अदा होता है। मीम जब अदा करेंगे तो उसकी एक स्पेशलिटी है, वो ये है कि उसकी आवाज़ नाक से निकलती है, जिसे हम अलखैशूम कहते हैं, और ये मखरजल मुकद्दर जो है उसकी सिफात है, अलखैशूम जो मीम की सिफात है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसको हम लाइट पढ़ेंगे, ये लाइट हर्फ है, और जब भी ये साकिन पर होता है और मुशद्दद पर होता है तो गुन्ना किया जाएगा, लेकिन साकिन में सिर्फ़ और सिर्फ़ इदगाम शफवी और इख़्फ़ाए शफवी में गुन्ना होगा, इजहार शफवी में मीम पर गुन्ना नहीं करेंगे, सिर्फ जाहिर करके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नेक्स्ट है लेटर फा। फा को अदा करने के लिए ऊपर के दो दांत जो हैं वो नीचे के लिप का जो घिला पार्ट है हमारा, यानी वेट पार्ट ऑफ द लिप जो नीचे का है, वहाँ पर लग के लेटर फा अदा होता है, और ये भी लाइट यानी बारीक हर्फ है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम देखेंगे अलिसान। अलिसान यानी हमारी ज़बान, इसको भी हमने डिवाइड किया था कि इसके अक्सल लिसान यानी आखिरी हिस्सा ज़बान का, वसतुल लिसान दरमियानी हिस्सा, तौरफुल लिसान जो ज़बान का टिप होता है, और हमने ऊपर का जो तालू होता है उसको भी डिवाइड किया था। एक होता है दांतों की पिछला हिस्सा यानी दांतों का जड़, उसके पीछे होता है मसोड़े, और उनके पीछे होता है सख्त तालू। सख्त तालू के बाद जो आखिरी हिस्सा होता है ऊपर की तालू का, वो है नरम तालू। इंशाअल्लाह हम इनको इस्तेमाल करेंगे जब मखरज लिसान के हरूफ को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, जो 18 हैं जी। तो इंशाअल्लाह अब हम देखते हैं पहला जो है वो अक्सल लिसान, कौफ और कैफ ऐसे हरूफ हैं जो ज़बान की आखिरी हिस्से से अदा होंगे। कौफ एक मोटा हरूफ है, कैफ एक बारीक हरूफ है। कौफ पे जब साकिन होगा तो खलखला होगा, कैफ पे जब साकिन होगा तो हम्स करेंगे, हम्स के साथ इसको अदा करेंगे। कौफ के लिए ज़बान की जड़ जो है वो ऊपर के नरम तालू पर लगती है और अदा होता है कौ, लेकिन जो कैफ है उसको अदा करने के लिए हमारी जो ज़बान का आखिरी हिस्सा है उससे थोड़ा आगे का हिस्सा दरमियानी ज़बान नहीं, लेकिन हमारी अक्सल लिसान ही इसमें इस्तेमाल होगी, लेकिन उसका थोड़ा पहला हिस्सा जो है ऊपर के सख्त और नरम दोनों तालू के दरमियान लगेगा, जिससे लेटर कैफ अदा होता है, और ये बारीक हर्फ है। कौफ जो है वो हैवी लेटर है, यानी भारी पड़ा जाएगा इंशाअल्लाह। तो हम नेक्स्ट देखते हैं हमारे दरमियानी ज़बान से अदा होने वाले सिर्फ 3 हरूफ हैं, वो कौन से हैं? जीम, शीन और या। इसमें क्या होता है, दरमियानी ज़बान जब सख्त तालू पर लगेगी तो जीम अदा होगा। जीम एक लाइट हरूफ है और यानी बारीक पड़ा जाएगा, और जब साकिन पर होता है तो कलकला किया जाएगा। शीन के लिए दरमियानी ज़बान ऊपर सख्त तालू की तरफ उठेगी, लेकिन सख्त तालू और दरमियानी ज़बान के दरमियान जो है छोटा सा गैप होगा, ताकि वहाँ से जो हमारी सांस है वो हरकत करे और शशिंग साउंड आए, जिसकी वजह से हम इसको अदा करते हैं शीन, और ये भी बारीक हर्फ है। और या पढ़ते वक्त दरमियानी ज़बान और सख्त तालू के बीच में जो गैप होगी वो थोड़ी ज़्यादा होगी, ताकि या आसानी से बहुत ही सॉफ्टली नरमी से अदा हो, ताकि ये या साउंड ना करे बल्कि या। ओके इंशाअल्लाह। और या भी एक लाइट हरूफ है, इसकी और एक सिफात यह है कि या जो है वो हरूफ मद है। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, तो हम देखते हैं कि अकबौद को किस तरह अदा करेंगे। अकबौद अदा करने के लिए हमारे ज़बान के किनारों का इस्तेमाल होता है। जब ज़बान के किनारे जो है ऊपर के मसोड़ों के ऊपर के दाढ़ों के मसोड़ों पर लगते हैं और प्रेशर क्रिएट करते हैं तो लेटर अकबौद अदा होता है। इसको ना ही हम दाल की तरह पढ़ेंगे, ना ही ज़ा या वा की तरह पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे अकबौद बु, और ये मोटा पढ़े जाने वाला हर्फ है, इसको हम हैवी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नेक्स्ट है लाम। लाम के लिए हमारी ज़बान की नोक के साथ साथ उसके जो थोड़े किनारे हैं वो भी इस्तेमाल होते हैं। जब वो लगते हैं हमारे ऊपर के दांतों के जो पिछले हिस्से यानी मसोड़ों पर लगते हैं तो यादा होता है लाम, ला, ली, लू।
और ये लाम एक मुश्तरक हरूफ है, यानी ये कहीं जगह मोटा और कहीं बारीक पढ़ा जाएगा। मोटा सिर्फ और सिर्फ लाम जलाला में पढ़ा जाएगा, यानी लाम जलाला उस लाम को कहते हैं जो अल्लाह के नाम के लफ्ज़ में लाम होता है, तब इसको हम हैवी पढ़ेंगे। लेकिन वहाँ भी हमने देखा था कि उससे पहले अगर लाम जलाला से पहले फतहा दुम्मा होगा तो लाम जलाला मोटा होगा, अगर लाम जलाला से पहले लेटर जो है अगर वो कसरा के साथ होगा तो हम उसको लाइट पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ओके, तब हम देखते हैं नेक्स्ट दो हरूफ जो ज़बान के नोक से अदा होते हैं, वह है नून और रॉ। नून और रॉ का मखरज एक ही है, वह है ज़बान की नोक जो ऊपर के दो दांतों के जो मसूड़े होते हैं उस पर लगती हैं, नून और रॉ। नून के लिए एक उसकी और सिफात यह है कि नून की आवाज़ जो है वो नाक से निकलती है, यानी अलखैशूम इसकी सिफात है जो मखरज अलमुकद्दर में आता है। सेम मीम की तरह नून में भी जब वो मुशद्दद पर होता है तो दो हरका लंबा गुन्ना किया जाएगा, लेकिन जब वो साकिन पर होता है तो कहीं हम उसको सिर्फ़ और सिर्फ इजहार करेंगे और कहीं जगह उसको हम छुपाएंगे गुन्ना में या गुन्ना करके इसको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और रॉ एक मुश्तरक हर्फ है, कभी हैवी कभी लाइट, यानी कभी मोटा या कभी बारीक पढ़ा जाएगा। इसके लिए भी ज़बान की नोक का इस्तेमाल होता है जो ऊपर के दोनों दांत के मसूड़ों पर लग के अदा होता है। ये कभी हैवी या लाइट यानी मोटा और बारीक दोनों पढ़ा जाएगा इंशाअल्लाह। ओके, तो हम नेक्स्ट देखते हैं दाल ता तो। दाल ता तो ऐसे हरूफ हैं जिनको हम ज़बान की नोक से अदा करते हैं। वो कहाँ लगती है? हमारे जो ऊपर के दो फ्रंट टीथ हैं इंसीजर टीथ, उनके पिछले वाले हिस्से पे लगती हैं। ओके, उनके जड़ पे लगती हैं, मसूड़ों पे नहीं, मसूड़े थोड़े से दूर होते हैं, वो उनके जड़ पे लगकर अदा होते हैं दाल ता तो। ओके, दाल ता तो। दाल एक लाइट लेटर है, ता भी लाइट है, लेकिन तो मोटा पड़ा जाएगा। दाल पे साकिन होगा तो कलकला किया जाएगा, ता पे साकिन होगा तो हम्स होगा, और तो पर भी हम कलकला करेंगे जब साकिन पर होता है। और क्या होता है? तो के लिए मोटा, अगर हमें उसको मोटा पढ़ना है तो हमारी ज़बान की जड़ ऊपर उठेगी, इसलिए इसको हम हरूफ मुस्तालिया कहते हैं। मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ हैं तो। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह, तय और तो में हमें डिफ्रेंशिएट ज़रूर करना होगा। अगर हमने तो को तय, तय को तो इस तरह किया, हैवी एंड लाइटनेस को फॉलो नहीं किया, तो वो जो है लेटर्स जो हैं वर्ड्स के अंदर चेंज हो जाएंगे, जिससे लेने जली भी हो सकती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम नेक्स्ट देखते हैं ज़ा सीन और सौद। ज़ा सीन और सौद सीटी वाले हरूफ हैं। ओके, ज़ा सीन और सौद सीटी वाले हरूफ हैं, इनमें जब भी हम प्रोनाउंस करेंगे सीटी आएगी। जिस तरह हमने पिछले हरूफ देखे थे दाल ता और तो, ज़बान की जो नोक है ऊपर के दो दांत के पिछले हिस्से पे यानी जड़ों पर लगती है, सेम इसी तरह यहाँ पर नीचे के दो दांत के जड़ों पर हमारी ज़बान लगती है, और हम इसमें सीटी की आवाज़ के साथ ज़ा बजिंग साउंड होगी, सीन सीटी की आवाज़ यानी विजलिंग साउंड होगी, सौद में भी होगी, लेकिन सौद जो है वो मोटा पड़ा जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब नेक्स्ट देखते हैं सा ज़ाल ग़ा। ये ऐसे हरूफ हैं जिनको हम कंफ्यूज कर लेते हैं उन हरूफ के साथ जो अभी हमने देखा ज़ा सीन और सौद में, लेकिन इस तरह का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसे हरूफ हैं जिनमें सीटी की आवाज़ नहीं आएगी। इसके लिए हमें क्या करना होगा? हमारी जो ज़बान की नोक है उसको बाहर निकालेंगे, ऊपर के जो दो दांत हैं उनके कॉर्नर्स यानी उनके जो नीचे का हिस्सा होता है, नोक जो होती है हमारे ऊपर के दोनों दांत के, वहाँ पर लगकर ज़ा ज़ा ग़ा अदा होते हैं। ज़ा और ग़ा पढ़ते वक्त ये लाइट होंगे, लेकिन ग़ा पढ़ते वक्त ये मोटा पड़ा जाएगा, लेकिन इन तीनों में कोई भी बजिंग विजलिंग साउंड्स नहीं होंगी इंशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने मखारिज अल हुरूफ कंप्लीट कर लिया है सारे अरबिक के हरूफों का अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अंदर हमने क्या देखा कि हरूफ मुस्तअला यानी मोटे या बुलंद पढ़े जाने वाले हरूफ कौन से हैं? ग़ैन, ख़ा, सौद, बौद, तो, वा, काफ। ओके, ये हैवी लेटर्स हैं, इनको हम मोटा पढ़ेंगे। और मुश्तरक कौन से हैं? रॉ जो कभी हैवी कभी लाइट होगा, अलिफ जब इन हरूफों के साथ होगा यानी हुरूफ मुस्तअला के साथ तो अलिफ मद में ये मोटा पड़ा जाएगा, और लाम को हम लाम जलाला में हैवी करेंगे इंशाअल्लाह। ओके, तो हम देखते हैं कि हरकात क्या हैं। शॉर्ट वोवल्स जिस तरह हर एक लैंग्वेज में
जो हरूफ हैं उनकी आवाज़ को हरकत देने के लिए वोवल्स यूज़ होते हैं। ए ई आई ओ यू इंग्लिश के वोवल्स हैं, इसी तरह जो अरबिक है उसमें हरकत होते हैं। जो शॉर्ट वोवल्स हैं यानी एक हरका लंबा कर कर पढ़े जाने वाले वोवल्स हैं, वो हैं फतहा, दम्मा, कसरा, ज़बर, ज़ेर, पेश, इसको हम कहते हैं उर्दू में, और अरबिक में इसका टर्मिनोलॉजी है फतहा, ज़बर, ज़ेर को कसरा कहते हैं, पेश को दम्मा कहते हैं। ओके, ज़बर को अदा करने के लिए, फतहा को अदा करने के लिए हमारी दोनों जो मुँह का जो जबड़े हैं यानी जॉज हैं वो ओपन होंगे, हमारा मुँह ओपन होगा, और हम अगर हमने हमज़ा को इनके साथ पढ़ने की कोशिश की तो वो होगा आ, आ, ओके, इसको पढ़ने के लिए मुंह ओपन होगा, अगर हमने बंद रखा तो इसकी साउंड ओ हो जाएगी, वो नहीं करना है, इसकी आवाज बिल्कुल भी फ्लैट एंड स्ट्रेट होगी आ, और कसरा की आवाज ई और दम्मा की आवाज ऊ होगी, जिसके लिए हम अपने होंठों को गोल करेंगे, दम्मा के लिए ऊ और कसरा के लिए हमारे जो नीचे का जॉ है यानी जबड़ा है वो थोड़ा सा नीचे जाएगा और हम उसको ई अदा करेंगे इंशाअल्लाह। और दम्मा और फतहा हमेशा हरूफ के ऊपर होते हैं, कसरा हरूफ के नीचे होता है। जब भी कोई भी हरूफ पे हरका हो उस हरूफ को हम मुतहरिक हरूफ कहते हैं। ओके, हरका वाले हरूफ को मुतहरिक हरूफ कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इन हरका में हमें क्या ख्याल रखना होगा, पहला ये कि हम इसको एक ही हरका लंबा करेंगे, जैसे अ ई उ ब बी बु त ती तु, ओके, ता ती तू नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक हरका। किस तरह हरका पहचानेंगे, मुट्ठी को बंद करें, एक उंगली ओपन करने में जितना आपको टाइम लग रहा है उसको एक हरका कहते हैं आ, ई, ऊ। और इसमें ख्याल रखना होगा हम मोटे हरूफ का, जो मोटे पढ़े जाएंगे फतहा दम्मा कसरा में, जैसे अगर ख लें खी खू, अगर हम क़ाफ लें क़ाक़ी क़ू, इसको क़ानी बल्कि क़ा पढ़ेंगे, त्वा त्वी क़ू, इसको त्वा पढ़ेंगे ता नहीं, वरना वो ता की तरह साउंड करेगा। तो इंशाअल्लाह हम इन रूल्स को फॉलो करके इन सारे हरका को पढ़ेंगे लिखने। और रॉ एक मुश्तरक हरूफ है, उसको हम हरूफ है, हम क्या करेंगे, रॉ को फतहा दम्मा के साथ मोटा पढ़ेंगे और कसरा के साथ बारीक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ओके, नेक्स्ट है साकिन। साकिन को हमने क्या कहा था, साकिन रेस्ट, हमारे जो भी लेटर्स हैं जब वो अपने रेस्टिंग स्टेज में होते हैं, साकिन का मतलब ही सुकून है, आराम है, जब वो अपने अपने, अगर हमने मखरज को इन हरूफ के घर समझे तो अपने अपने घरों में रेस्ट कर रहे होते हैं अपनी आवाज़ों के साथ। फॉर एग्जांपल अगर शीन लें तो उसकी आवाज़ रेस्टिंग स्टेज में श होगी, और अगर हमने ज़ा लिया तो उसकी जो आवाज़ है वो अपने रेस्टिंग यानी साकिन स्टेज में इस तरह की आवाज़ आएगी। तो इसको हम कहते हैं साकिना, उसकी जो साइन है जो दाल की तरह होता है उसको हम जज़्म कहते हैं। और इसको हम इंशाअल्लाह थ्री कैटेगरीज़ में डिवाइड करेंगे, हर एक हरूफ को हम उसके उसको साकिन के साथ अपने मखरज को अदा करते हुए पढ़ेंगे, लेकिन कुछ हरूफ ऐसे हैं जिन पर हम कुछ स्पेशल रूल्स अप्लाई करेंगे। वो कौन से हैं, हम्स हैं, जिनके 10 हम्स के लेटर्स हैं, जहाँ जहाँ पर सांस हरकत करती है, सांस जारी रहती है, वो सारे हरूफ जो हैं वो हम्स वाले हैं, लेकिन जो कैफ और ता है ये दोनों हरूफ पे स्पेशली हमें हम्स का ख्याल रखना होगा जब वो साकिन में हो, वरना इनको प्रोनाउंस करने में पता नहीं चलेगा कि हम कौन सा हरूफ प्रोनाउंस कर रहे हैं। किस तरह करेंगे, अथ अख, यानी जब हम इसको पढ़ेंगे तो हमारी सांस जो है वो जारी रहेगी। दूसरा है कलकला, जिसमें 5 हरूफ आते हैं, कौफ तो बा जीम दाल, अगर हमने इसको मिलाकर पढ़ना है तो हम इसको पढ़ेंगे कौतुबुजद। याद रखने के लिए आप मिलाकर इनका एक वर्ड बना लें, कौतुबुजद, कौफ तो बा जीम दाल, तो हम इनकी आवाज़ को पलटाएंगे, आवाज़ के पलटने को, बाउंसिंग को, इखो को हम कलकला कहते हैं। किस तरह पढ़ेंगे, अक अतो अब अज अद, ओके, और हमज़ा पे जब भी साकिन होगा तो झटके के साथ पढ़ा जाएगा, जैसे अ ब त, ओके, हमज़ा जो है उस पर हम झटका देकर इंशाअल्लाह उसको पढ़ेंगे। जिस भी हरूफ पे साकिन हो उस हरूफ को साकिना कहते हैं, ओके, और साकिन से कोई भी लफ्ज़ शुरू नहीं होता, उससे पहले कोई मुतहरिक हरूफ होना ज़रूरी है अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह आप देखते हैं मखरजुल जौफ। मखरजुल जौफ जो है मखरजुल मुकद्दर का एक कैटेगरी है, यानी जौफ कहते हैं मुंह के खाली हिस्से को। जब भी अलिफ, वाव और या साकिन स्टेज पर होते हैं और उनसे पहले जो लेटर्स हैं
उनके हरका के हिसाब से जो ये लेटर्स हैं वो मद कहलाते हैं। जैसे अगर अलिफ से पहले हमज़ा नहीं अलिफ, याद रखें अलिफ खाली होता है, उस पर साकिन आ जाए तो वो हमज़ा हो जाएगा। अलिफ से पहले अगर कोई लेटर पे फतहा हो तो उस लेटर को दो हरका लंबा करेंगे, क्योंकि वो अलिफ मद होगा, ये मद असली है। तो अलिफ वाव और या हरूफ मद हैं। तो अगर यहाँ पर एग्जांपल है नारू, तो हम नून के ऊपर फतहा है, अलिफ आया है उसके बाद, तो इस नून को हम दो हरका लंबा करेंगे। किस तरह? मुट्ठी को बंद करें, एक उंगली ओपन करें और दूसरी, तो जितना टाइम लग रहा है दोनों उंगलियों को एक के बाद एक नॉर्मल पेस में ओपन होने के लिए, जल्दी ना नहीं करना, ना ही इसको बहुत देरी से ओपन करना है। अगर आपको अप्रॉक्सीमेट टाइम चाहिए तो एक सेकेंड में अप्रॉक्सीमेटली दो हरका होते हैं। इसको पढ़ेंगे नारू। वाव साकिन से पहले के लेटर पे दुम्मा हो तो वो वाव मद कहलाता है, जिसको दो हरका लंबा करेंगे। यहाँ पे वर्ड है नूरू, नूरू। और नेक्स्ट या साकिन से पहले के लेटर पे कसरा हो तो हम उस लेटर को दो हरका लंबा करेंगे, क्योंकि ये या मद है और ये सारे मद असली हैं, और इसको हम दो हरका लंबा करके पढ़ेंगे। यहाँ पे वर्ड है दीनू। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह इसके अंदर हम देखेंगे कि सेम अलिफ वा और या मद की तरह दो हरका लंबा करके एक और हम इंशाल्लाह मद को पढ़ेंगे। वो क्या है? अलिफ सगीरा, या सगीरा, वाव सगीरा इसको कहते हैं। अगर हम इसको जो हमारा इंडो पाक का कुरान है उसके हवाले से पढ़ें तो ये खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टी पेश यानी स्टैंडिंग फतहा, स्टैंडिंग कसरा एंड इन्वर्टेड दुम्मा होता है। इसको भी सेम टू सेम जिस तरह हमने हरूफ मद को पढ़ा उसी तरह पढ़ेंगे। ये स्टैंडिंग फतहा एंड इन्वर्टेड दुम्मा हमेशा लेटर्स के ऊपर होते हैं, और जो स्टैंडिंग कसरा है वो लेटर्स के नीचे होते हैं। जिस तरह हमने फतहा दुम्मा कसरा को पढ़ा उसी तरह इनको भी पढ़ेंगे, सिर्फ और सिर्फ दो हरका लंबा इनको करना होगा। जो फतहा दुम्मा कसरा हमने देखा था उसको एक हरका करेंगे, लेकिन इनको हम दो हरका करेंगे। किस तरह? अ ई ऊ, बा बी बू, सेम उसी तरह जिस तरह हमने हरूफ मद में मद तबई को पढ़ा था इंशाअल्लाह। लेकिन इसके अंदर भी कुछ रूल्स फॉलो करने होंगे। वो क्या हैं? कि मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ को मोटे ही पढ़ेंगे, इसको खा नहीं बल्कि खौ पढ़ेंगे, और दौत को दो पढ़ेंगे द नहीं, एंड जो गौ है उसको गौ पढ़ेंगे द नहीं, वरना वो दाल की तरह हो जाएगा। और मुश्तरक हरूफ जो रॉ है उसको खड़ी ज़बर और खड़ी ज़ेर यानी स्टैंडिंग फतहा एंड स्टैंडिंग कसरा, सॉरी स्टैंडिंग फतहा एंड इन्वर्टेड दम्मा के साथ इसको मोटा पढ़ा जाएगा, रॉ रू इस तरह मोटा पढ़ेंगे, लेकिन हम इसको खड़ी ज़ेर के साथ बारीक पढ़ेंगे री री। ओके, लेकिन ख्याल ये रखें कि दो हरका लंबा इसको करके इंशाल्लाह पढ़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और एक बात जो मुझे यहाँ पर बतानी थी वो ये है कि मद तबई जो अलिफ वा और या मद हैं, यहाँ पर जो अलिफ मद है उसके साथ एक और रूल हमें अप्लाई करना होगा। वो क्या है? हमने देखा था कि अलिफ जो है वो मुश्तरक है, तो जब भी अलिफ जो लेटर है वो लाइट लेटर्स के साथ होगा तो लाइट पढ़ा जाएगा, मोटे हरूफ के साथ मोटा पढ़ा जाएगा। जैसे खौ के बाद अलिफ आया है तो इसको हम खौ पढ़ेंगे, हम इसको खौया खौया नहीं पढ़ेंगे, अलिफ को लाइट करने के लिए हम खौया नहीं बल्कि खौ ही पढ़ेंगे, यानी जो अलिफ है वो भी मोटा ही पढ़ा जाएगा इंशाअल्लाह। तो हम देखते हैं कि हरूफ लीन क्या हैं। जिस तरह हमने देखा कि वाव साकिन से पहले दुम्मा होने से वो वाव मद बनता है, और या साकिन से पहले कसरा होने से वो या मद बनता है, इसी तरह वाव और या एक और रूलिंग में भी आते हैं। जब वाव और या साकिन से पहले फतहा आ जाए कोई भी लेटर पे तो वो हरूफ लीन कहलाते हैं, जहाँ पर उनकी आवाज़ हरूफ मद से मुख्तलिफ होगी। किस तरह होगी है? यहाँ पर एग्जांपल है, पहला है वाव लीन। यहाँ पे वाव यहाँ पर जो वाव है साकिन में है, उससे पहले जो लेटर खौ है उस पर फतहा है, तो इसको हम खौफिन खौफिन इस तरह पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और जो नेक्स्ट वर्ड है उसमें या है, या साकिन के साथ है, इसको हम पढ़ेंगे बईती बईती, आई की साउंड आएगी। और नेक्स्ट वर्ड है वसौईफी, इसमें हम आई की साउंड लाएंगे। जी सिस्टर्स, वॉइस में कोई प्रॉब्लम है?
सबके साथ यही है। चैट बॉक्स में बता दें। ओके फाइन। तो इंशाल्लाह हम देख रहे थे कि हुरूफ़ लीन को किस तरह अदा करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह क्या है कि वाव साकिन और या साकिन से पहले अगर फतहा आ जाए तो हम उसको हुरूफ़ लीन की तरह पढ़ेंगे, जैसे खौफिन, बैतिन, वस्सईफी, इस तरह इंशाल्लाह इसको अदा करेंगे। यहाँ पर क्या हो रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ हम इसको एक ही हरका लंबा कर रहे हैं, एक हरका से ज़्यादा लंबा इसको हम नहीं पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ओके नेक्स्ट इंशाल्लाह हम देखेंगे कि तनवीन क्या होता है। ओके तनवीन किसे कहते हैं, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, यानी दो फतहा, दो कसरा, दो दुम्मा जो होते हैं उनको हम तनवीन कहते हैं। फतहतैन, दुम्मतैन, कसरतैन इसका टर्म है अरबिक में इंशाल्लाह। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे, जब भी कोई हरूफ पे तनवीन हो तो याद रखें कि उसमें एक जो हरका होती है वो उसी हरका, वही हरका होती है, लेकिन जो और एक हरका होती है वो हरका नहीं बल्कि नून साकिन होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमने एग्ज़ाम्पल हमज़ा का लिया और अगर उस पर दो फतहा हैं तो पहली फतहा तो फतहा ही है लेकिन दूसरी फतहा जो है वो नून साकिन होती है, तो हम इस हमज़ा को पढ़ेंगे अन। ओके अन, बन, तन, तन। सेम थिंग विद कसरतैन, इन, बिन, तिन, थिन। और दोमतैन के साथ भी सेम होगा, उन, बुन, तुन, तुन। इसी तरह इसको इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। इसके अंदर भी हम हरूफ जो मोटे हैं, हरूफ मुस्तैलिया हैं, उनका ख्याल रखेंगे। जो हरूफ को हम हरूफ मुस्तैलिया कहते हैं उनको हम हैवी ही पढ़ेंगे, मोटे हरूफ को मोटा ही पढ़ा जाएगा, बारीक हरूफ को बारीक ही पढ़ा जाएगा। और मुश्तरक हरूफ जो रॉ है, रॉ को हम फतहतैन और दुम्मतैन के साथ मोटा पढ़ेंगे लेकिन कसरतैन के साथ हम इस रॉ को बारीक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ओके नेक्स्ट है मुशद्दद। मुशद्दद किसे कहते हैं, शिद्दत से पढ़ने को। एक मुशद्दद हरूफ को हम एक शद्दा वाले हरूफ को हम मुशद्दद कहते हैं। ओके शद्दा का साइन क्या है, शद्दा का साइन इस तरह छोटा सा डब्ल्यू है, डब्ल्यू की तरह साइन होता है और ये हमेशा लेटर्स के ऊपर होता है। जब भी ये आ जाए तो समझें कि वो हरूफ मुशद्दद है और उसमें एक ही जैसे दो हरूफ होते हैं। अगर रॉ पे आ गया कोई मुशद्दद का साइन और फतहा के साथ तो याद रखें कि पहला रॉ के अंदर दो हरूफ हैं जो रॉ ही हैं, लेकिन उसमें पहला रॉ साकिन के साथ है और दूसरा रॉ फतहा के साथ है। सेम थिंग दुम्मा और कसरा के साथ होगा, रॉ के ऊपर अगर मुशद्दद आ जाए और उस पर दुम्मा हो तो इसका मतलब कि पहला रॉ जो है वो साकिन है, दूसरा जो रॉ है वो मुतहर्रिक यानी दुम्मा के साथ है। जैसे यहाँ पे हमने अगर अर रॉ को पढ़ा तो पहले रॉ साकिन को पढ़ेंगे उसके बाद रॉ मुतहर्रिक को पढ़ेंगे अर रॉ, लेकिन हम इस तरह नहीं करेंगे बिकॉज़ क्या होता है कि जब भी कोई कलकला वाला हरूफ आता है जिस तरह हम सेकेंड एग्जाम्पल में देख रहे हैं इसको हम अब बा नहीं पढ़ेंगे। जो पहला बा साकिन है वो दूसरा मुतहर्रिक बा में इस तरह मिल रहा है कि हम उसको एक ही हरूफ की तरह थोड़ा सा स्ट्रेस देकर पढ़ेंगे अब्बा। ओके इंशाल्लाह जिस तरह हमने सारे लेटर्स को स्ट्रेस देकर पढ़ा लेकिन उसमें टू लेटर्स ऐसे हैं नून और मीम, जब भी वो मुशद्दद पर होते हैं तो हम उन पर गुन्ना करेंगे। गुन्ना यानी अलखैशूम, मखरज अलखैशूम में टू लेटर्स आते हैं, यानी नून की सिफात जो है नून और मीम की वो मखरज अलखैशूम है। लास्ट टाइम क्वेश्चंस जब किए गए थे ऑनलाइन टेस्ट में कि नून और मीम की सिफात, नून और मीम का मखरज क्या है, तो उन्होंने अलखैशूम लिखा था। इस तरह की मिस्टेक्स आप ना करें बिकॉज मैं दोबारा से आपको बताऊँगी नून का मखरज क्या है, ज़बान की नोक है, मीम का मखरज होंट है, लेकिन इनकी जो सिफात है वो मखरज अलखैशूम में आता है जो मखरज अलमुक़द्दर है। ओके नून की जो मखरज है वो ज़बान की नोक है, मीम का मखरज जो है वो होंठ है या शफतैन है, लेकिन इनकी जो सिफात है वो अलखैशूम है। जब भी नून और मीम पर मुशद्दद होता है तो हम उसको दो हरका लंबा गुन्ना करके पढ़ेंगे, जैसे अम्मा। ओके नून पर अन्न, अन्न,
जो आवाज़ है हमारी वो नाक में जाएगी, जिसे हम गुन्ना कहते हैं इंशाअल्लाह। लाम जलाला क्या है? लाम जलाला वो लाम है जो अल्लाह के लफ्ज़ में होता है लाम। उससे पहले अगर फतहा दम्मा आ जाए तो इस लाम को हम मोटा पढ़ेंगे, और अगर कसरा आ जाए तो लाइट पढ़ेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल अल्लाहु, इस अलिफ पे हमज़ा पे फतहा है तो इसको हम अल्लाह कहते हैं। अल्लाहु अकबर, हुवल्लाहु, वाव के ऊपर फतहा है इसलिए लाम को हमने मोटा पढ़ा। दम्मा के साथ नसरुल्लाह, नसरुल्लाह, इस लाम को हम हैवी पढ़ रहे हैं क्योंकि रॉ के ऊपर दम्मा है। लेकिन जब कसरा आ जाए लाम जलाला से पहले के लेटर पे तो इस लाम को लाइट पढ़ा जाएगा, जैसे बिस्मिल्लाह, लाही पढ़ रहे हैं हम, लॉ ही नहीं, बिस्मिल्लाह। तो हम याद रखेंगे कि जो लाम जलाला है उससे पहले के लेटर पे फतहा दम्मा हो तो मोटा होगा लाम जलाला, अगर कसरा आ जाए तो लाम जलाला को हम लाइट पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद हम देखते हैं कि रॉ, जो हमने देखा कि वो मुश्तरक हरूफ है और हमने हर जगह उसके जो पॉइंट्स हैं उनको नोट डाउन कर भी लिया है, लेकिन यहाँ पर उसको मज़ीद डिस्कस करते हैं कि रॉ जब वो फतहा दम्मा, फतहतेन, दम्मतेन और खड़ी फतहा के साथ होता है तो हम उसको मोटा पढ़ेंगे, और रॉ कसरा और कसरतेन और खड़ी ज़ेर जिसे कहते हैं उसके साथ हम इसको लाइट पढ़ेंगे, स्टैंडिंग कसरा के साथ लाइट पढ़ेंगे। और रॉ अगर साकिन में हो तो हम उससे पहले का हर्फ देखेंगे, अगर उस पर फतहा या दम्मा हो तो रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा, अगर कसरा आ जाए तो हम उस रॉ साकिन को भी लाइट पढ़ेंगे। लेकिन अगर रॉ साकिन से पहले का जो हर्फ है वो भी साकिन आ जाए तो हम उससे पहले के हर्फ को देखेंगे, अगर वो दम्मा के साथ या फतहा के साथ हो तो रॉ साकिन को भी मोटा पढ़ा जाएगा, लेकिन कसरा के साथ हो तो उस रॉ साकिन को हम लाइट पढ़ेंगे। एक्सेप्शन हैं वो क्या हैं कि मोटा पढ़ा जाने वाले जो हर्फ हैं उसमें हमने क्या देखा था कि रॉ साकिन को मोटा पढ़ा जाएगा अगर उससे पहले का लेटर पर दम्मा या फतहा आ जाए। लेकिन यहाँ पर कुछ एग्ज़ाम्पल्स आपको दिख रहे होंगे, मिर सौद और फिरक़ा, यहाँ पे रॉ साकिन से पहले के लेटर पे कसरा है फिर भी इनको मोटे पढ़ रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि रॉ साकिन के बाद जो लेटर आया है वो हरूफ़ मुस्तालिया है सौद, तो सौद पढ़ने के लिए हम अपनी ज़बान को रेडी करना है ताकि हरूफ मुस्तालिया के लिए हमारी ज़बान की जड़ जो है वो थोड़ी सी ऊपर उठती है, उनको आसानी से अदा करने के लिए इस रॉ साकिन को भी हम हैवी करेंगे इंशाअल्लाह। और हमदतुल वस्ल से पहले, यानी रॉ साकिन आ रहा है उससे पहले हमदतुल वस्ल हो और उससे पहले के लेटर पे चाहे कुछ भी हो तो भी हम उस रॉ साकिन को हैवी ही पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और हमने क्या देखा था कि रॉ साकिना से पहले अगर कोई लेटर साकिन हो और उससे पहले का लेटर फतहा दम्मा हो तो हम उस रॉ साकिन को मोटा पढ़ेंगे, राइट। लेकिन मद लीन यानी हरूफ लीन में इस तरह नहीं होगा, क्योंकि हरूफ लीन का अगर हमने एग्जांपल खैर हमने लिया, खौ जिसके ऊपर फतहा है या जिसके ऊपर साकिन है और रॉ जिसके ऊपर साकिन है, तो इस रॉ साकिन को अकॉर्डिंग टू द रूल हमें हैवी करना है, क्योंकि रॉ साकिन से पहले के लेटर पे साकिन है, उससे पहले के लेटर पे फतहा है तो मोटा होगा, लेकिन इसको हम लाइट पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि या एक बहुत ही सॉफ्ट लेटर है और या लीन में हम इसको रॉ साकिन को भी लाइट पढ़ेंगे, मोटा नहीं पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमने रूल्स ऑफ रॉ भी कम्प्लीट कर लिया है, तो इंशाअल्लाह हम देखते हैं कि मीम साकिन के रूल्स क्या हैं। मीम साकिन को हमने क्या देखा था कि मीम साकिन के बाद जो लेटर आएगा उससे डिसाइड होगा कि मीम साकिन पर गुन्ना किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो दोनों एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं जिसको इदगाम कहते हैं, और दो हरका लंबा गुन्ना होगा, जैसे इन्नकुम मुजरिमून। लेकिन मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो मीम साकिन की आवाज़ को छुपाया जाएगा, लेकिन ये छुपाना इख्फा जो हमने देखा था नून साकिन में उस तरह नहीं है। इसकी जो मीम साकिन की इख्फा शफवी है वो इदगाम और इख्फा की एक मिलती जुलती कैफियत होती है जिसको हम पढ़ेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल गुन्ना होगा और हम इसको पढ़ेंगे दो हरका लंबा गुन्ने के साथ, फ़ाइज़ाहुम बिस्साहिरती, इसको भी हम गुन्ने के साथ ही इंशाअल्लाह दो हरका लंबा गुन्ना करके पढ़ेंगे जिसे हम इख्फाए शफवी कहते हैं। क्या अब आवाज़ ठीक है? यस, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके फाइन, तो इंशाअल्लाह
हम देखते हैं मीम साकिन के रूल्स को। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मीम साकिन में हमने क्या देखा था कि मीम साकिन के बाद जब मीम आता है तो हम गुन्ना करते हैं, दो हरका लंबा गुन्ना करके इसको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और मीम साकिन के बाद जब बा आ जाता है तो भी हम गुन्ना करेंगे, दो हरका लंबा। लेकिन मीम साकिन के बाद अगर कोई और लेटर आ जाए मीम और बा के अलावा तो हम इसको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, जैसे वला युअज़नु लहुम फयअतज़िरून। यहाँ पर मीम साकिन के बाद फ़ा आया है, इसलिए हमने इस पे सिर्फ़ और सिर्फ इजहार किया, कोई गुन्ना हमने नहीं किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाअल्लाह अब हम देखते हैं कि नून साकिन के रूल्स क्या हैं, इंशाअल्लाह वो भी देख लेंगे, उसके बाद इस मीटिंग को एंड करेंगे। क्या है कि नून साकिन और तनवीन के अंदर जो नून साकिन है उसके बाद अगर जो लेटर्स आएंगे उससे हम नून साकिन के कायदे को चार कायदों में डिवाइड करेंगे। पहला है अल इजहार, जिसमें नून साकिन तनवीन के बाद हरूफ हल्की आ जाए, हमजा हा आइन हा गैन खौ, तो हम इसको जाहिर करके पढ़ेंगे नून साकिन को और तनवीन के अंदर जो नून साकिन है उसको। लेकिन अगर यरमलून में से कोई लेटर आ जाए, लेकिन उसके अंदर भी हमने क्या देखा था कि इदगाम होगा, लेकिन इदगाम गुन्ना के साथ एक होता है और एक होता है गुन्ना के बग़ैर। इदगाम विद गुन्ना के लेटर्स कौन से हैं? या मीम नून वाव। नून साकिन तनवीन के बाद ये चार हरूफ आ जाएँ तो हम इदगाम करेंगे गुन्ने के साथ, लेकिन अगर रो और लाम आ जाए तो इदगाम गुन्ने के बग़ैर होगा। इसके अंदर एक एक्सेप्शन हमने देखा था, वो है इजहार मुतलक, जिसमें क्या होता है कि नून साकिन और तनवीन के बाद या और वाव जो है वो उसी वर्ड में आने की वजह से हम इनको इजहार करके पढ़ते हैं, जिसे इजहार मुतलक कहते हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ पूरे कुरान में चार लफ्ज़ों में आता है, सिनवानुन, क़िनवानुन, बुनियानुन और अद्दुनिया। ओके अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद इक़लाब है, इक़लाब कहते हैं बदलने को, जहाँ नून साकिन तनवीन के बाद बा आता है तो नून साकिन मीम में बदल जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल मिन बादी को हम पढ़ेंगे मिम बादी, दो हरका लंबा गुन्ना करके। इसी तरह हम तनवीन में भी करेंगे कि तनवीन के अंदर जो नून साकिन है वो बदल जाता है मीम में, वहाँ भी हम दो हरका लंबा गुन्ना करते हैं। इसके बाद है इख़्फ़ा, जहाँ नून साकिन और तनवीन के बाद यरमलून और बा और हरूफ हल्के के अलावा जो भी लेटर आएंगे तो हम नून साकिन की आवाज़ को छुपा कर पढ़ेंगे, जिसमें दो टाइप्स हैं। एक इख़्फ़ा हैवी है, जहाँ पर हैवी लेटर्स आने की वजह से वो हैवी होता है, और एक इख़्फ़ा लाइट है, जहाँ नून साकिन तनवीन के बाद लाइट लेटर्स आने की वजह से इख़्फ़ा भी लाइट होता है, जहाँ नून साकिन की आवाज़ को होल्ड करेंगे, नाक में छुपा कर अदा करेंगे इंशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कंप्लीट कर लिया है बहुत सारे टॉपिक्स, तो इसका टेस्ट भी होगा, ज़रूर इसको अटेंड करें इंशाअल्लाह। कल हम जो बाकी की रिवीजन है उसको कंप्लीट कर लेंगे। फाइन, आई होप एवरीथिंग इज़ क्लियर। अगर कोई डाउट्स हैं तो व्हाट्सएप पर पूछ सकती हैं इंशाअल्लाह। तो हम इस मीटिंग को एंड करते हैं। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।